वो जैसे ये जंगल है, ठीक है, तो इस जंगल को जो हम देखते हैं तो इससे हमारे जो रूट्स हैं, जो हमारी जड़ें हैं मानव सभ्यता की, तो कहीं ना कहीं वहाँ से हमारा कनेक्शन होता है। क्योंकि अगर आप फील करो यहाँ की वाइब तो आपको बिल्कुल ऐसा फील होगा कि हमारे रूट्स जो है वो यहीं से निकले, इन्हीं जंगलों से। और ये कहीं ना कहीं हमें प्रकृति के और पास लेके जाती है ये चीज़, और प्रकृति से हमारा कनेक्शन और स्ट्रॉन्ग होता है। जब भी जी। आपको टाइम मिले इन जगहों पर जरूर जाना चाहिए।